पूरे दिल च धमक बेस पा देना सलैंसर आ। अज असीं आए जी बुलट के सलैंसर चैक कर जिन्नी में सारे सलैंसर पे जी तो हम बाद चैक करांगे कि जी आवाज़ बनती तो किहड़ा वधिया है। तुसीं कमेंटां दस्सो। देख लो जी सारे सलैंसर पे ने तुहानूं बिना सलैंसर तो भी आवाज़ सुणावांगे कि आवाज़ करदा जी हवा ही बाहर जी। हुण बिना सलैंसर ते आवाज़ बुलट दी 2009 मॉडल है जी आ पुट्ठे गियर वाला। रेस देख रहे आ देख लो जी शॉर्ट बॉर्डर सलैंसर है। उड़ी दी आवाज़ सुना मैं तुहानूं कही जी है। चल रेस दे दे भाई। ਹੁਣ अगला सलैंसर है जी लॉन्ग बॉटम जी आवाज़ चेक करो। रेस देख रहा है। ਜਿਹੜਾ ਲੌਂਗ ਬੋਟਮ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਬੇਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਦੀ ਜੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਜੀ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤਿੱਖੀ ਹੁੰਦੀ ਸ਼ੋਰਟ ਵਾਲੇ ਦੀ। ਆਹ ਫਰਕ ਲੱਗਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਮੈਂਟਾਂ 'ਚ। ਅਗਲਾ ਸਲੈਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣਾ ਮੌਨਸਟਰ ਸਲੈਂਸਰ। ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਖਿਓ ਹੁਣ ਕਹੀ ਬਣਦੀ। आवाज़ सुन लो जी। रेस देख दिखा भाई। ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਹੈ ਨਾ ਪੀਪਾ ਪਟ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਇਹਦੀ ਚੱਲਦੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਲਓ ਜੀ ਆਹ ਸਲੈਂਸਰ 'ਚ ਇਹੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੋਣੀ ਇਹਦੀ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ। सलैंसर गिर गया। इस सलैंसर की आवाज़ सानू बहुत वधिया लगी। पूरे दिल च धमक बेस पा देना सलैंसर आ। बाकी तुसीं सुने ली आवाज़ तुरदे दी। कमेंटां दस्सो तुहानूं किहड़ा सलैंसर वधिया लग्या तिन्ने चारां मां ते। हुण तुहानूं लॉन्ग बोटल दी तुहानूं लॉन्ग बोटल दी तुरदे दी आवाज़ सुणाऊंगे। देखो कही जांदी। गोल घुमा दे आप पै जांदा। बस ठीक है फस गया जी। शॉर्ट बॉर्डर की आवाज़ सुन रही है तुरते भी।
ਬਿਨਾਂ ਸਲੈਂਸਰ ਦੇ ਦੇਖੋ ਆਵਾਜ਼ ਓਨਲੀ ਬੈਟਰੀ